Our kalari paitu expert has spoken a lot today. And our youth, Sanket Malcolm, India, will like to say something. So please talk about your Shakti in... So I would like to talk about Shakti Pole camp. So during this camp, as I've trained into Malcolm, so I've done Malcolm for more than 10 years. And after that, a few days back, I've done a 6-week training course with Arpit for Kalaripayattu. And in that course, I've learned many things which I couldn't find in Malcolm. But that things I'm going to implement in Malcolm, and I'm going to bring something different changes in Malcolm. And that module was so different that I can bring and change the module of Malcolm also. We have a module in Malcolm, but this was something different, what I learned in Kalaripayattu. Same way I did few classes with Saiba. So in that, it was more about choreography, steppings, which I've never done, and I tried, and so that steppings and all I can use during my performance in Malcolm. So not only children or performers who are going to come and learn Shakti from here, even the instructors are going to learn from each other. Yeah. So this is what I want to say. Thank you. If I may just add to what has been spoken, I feel when we're talking of, again, coming back to image, we're talking of inside strength, and that strength gives us the poise to, walk, talk. If you see the dancers, you will find them with a certain poise when they move around. And this is not just restricted here. It is an opening which is not just restricted to just dancers. It is open for everyone, which will definitely help you improve yourself from inside. That will definitely show outside, then that will help you improve your image. आज जो जो लेट हुए ना लड़कियां सब अपने ब्लो ड्राई के वजह से लेट हुए है ना ये बेहोश हो गई थी ब्लो ड्राई की वजह से तो हमारा इमेज तो हम तो स्टार है वैसे हम एम्बेसडर्स है शक्ति के हमें किसी की जरूरत नहीं है हाय हाय लास्ट हेलो यस थैंक यू ये कैंप ज़रूरी क्यों है सो अगर आप कैंप की लिस्ट देखोगे ना तो इसमें आधी इंडियन फॉर्म्स हैं और आधी वेस्टर्न फॉर्म्स हैं और बाकी आधे लोग डॉक्टर्स हैं सो डॉक्टर्स सो डॉक्टर्स आपके बॉडी माइंड कनेक्शन को अलाइन कर देंगे इंडियन फॉर्म्स जो हैं वो आपकी बॉडी को ग्राउंडेड कर देगी आपके रूट को कंट्रोल्ड करेगी आपको जैसे कि डॉक्टर कनक ने बोला कि अपब्रिंगिंग जो है ना हमारी अपब्रिंगिंग बहुत मैटर करती है कि हम लाइक हमारी अपब्रिंगिंग इंडियन है हम भारतीय हैं सो अगर हम किसी गांव के लड़के को बोलें कि चलो पोल करो तो ही विल बी लाइक अरे ये पोल कैसे करूँगा मैं बट वो मलखम एकदम ग्रिप उसके एक दिन में आ जाएगी सो जो लोग वेस्टर्न फॉर्म्स में बहुत अच्छे हैं उनको इंडियन फॉर्म्स ट्राई करने चाहिए और ताकि और जो इंडियन फॉर्म्स में अच्छे हैं उनको वेस्टर्न फॉर्म्स ट्राई करने चाहिए जस्ट टू सी द चेंज एंड जो दोनों में अच्छे हैं उनके पास हमारे लिए डॉक्टर्स हैं उनके लिए आपका दिमाग ठीक कर देंगे आपकी बॉडी को ठीक कर देंगे आपको बता देंगे कि देखो आप डिप्रेस नहीं हो एंड आई थिंक किसी ने पैनल में एक बात और कही कि जो डिप्रेशन है ना ये सिर्फ सेलिब्रिटीज में हम क्यों काउंट करते हैं और एवरीवन इज एंड द थिंग इज लाइक जितना इम्पोर्टेंट एक मणिपुर के गांव का आदमी है उतना ही दीपिका पादुकोण भी इम्पोर्टेंट है सो किसी के लिए वो इंसान भी इम्पोर्टेंट है किसी के लिए दीपिका इम्पोर्टेंट है सो इट्स इक्वल इट्स नॉट कि ये आप हमने उनको लाइक नो इट्स नथिंग इट्स जस्ट इक्वल मुझे भी उतनी ही ज़रूरत है डॉक्टर की जितनी दीपिका पादुकोण को ज़रूरत है और आपको उतनी ही ज़रूरत है बॉडी वर्कआउट की जितना उनको ज़रूरत है सो इट्स नॉट कि आपको फिट दिखना है आपको एंड फिटनेस नॉट आउटसाइड इट्स इनसाइड
Yeah, so I request everyone to come and experience the Shakti Pole Camp. Yoga! I'm sorry. Okay, so I think, so yoga is a way of life, and I think fitness is a way of life. That's what we all are here for. So basically, the stability of the mind is through the stability of the body. And that's what we all are doing here, bringing in the physical aspect, emphasizing so much. So basically, every move has got four basic attitudes. Every move is, I think, a twist, a forward, a backward, a lateral. So everything is coordinated with the mind. So in yoga, we language, we talk about as Gyan Bhav, a Vairagya Bhav, a Dharma Bhav, and an Aishwarya Bhav. So generally, it always starts with a lateral thing, so which brings in a lot of gyan to the entire concept. That's what we are trying to say. If there is a lateral move in a salsa or a belly, that's going to inculcate a lot of mental aspect to it. Every forward bend will talk about being humble, shedding ego, letting go. And that's how the body changes, your mind changes, you become a lot more elevated and you feel a lot more out of the entire concept, like whether you're saying about depression and all that things. So I think physical is the thing that you have to reach to the mind. So a stability of the mind is always brought in through the stability of the body. And that's what we all are here for. And this entire Shakti Pole camp of 1.0 is all about. And I recommend everybody to come. So we have a big panel, such that everybody nurtures their talent all throughout this 4 days and take it forward from there. Press वालों के लिए free है, लेकिन आपको हमें बहुत publicity देनी पड़ेगी. Just as a discussion and off from this whole thing, we have to understand that today we live in a day and age जहाँ हमारे पास बहुत है. Our parents have lived through wars, through partition, through everything. ये नए जेनरेशन में एक थोड़ा वो सबर और वो बोलते हैं ना थोड़ा मन को स्थिर करना, दैट वी डोंट हैव एनी मोर. वी रियली लैक. हर चीज़ में हमको कमी लगती है, हर चीज़ हमको नॉट इनफ लगता है. इट इज़ इफ़ वी जस्ट अडॉप्ट अ स्टैंड ऑफ ग्रैटिट्यूड इन लाइफ एंड फिल योर हार्ट विद ग्रैटिट्यूड एंड लव के देर आर अदर पीपल हु डोंट हैव इवन अ फ्रैक्शन ऑफ वॉट वी हैव. आप हमेशा ऊपर देखोगे, माई फादर्स ऑलवेज टोल्ड मी दिस, आप हमेशा ऊपर देखोगे, यू विल ऑलवेज रियलाइज यू विल फील यू डोंट हैव इनफ. यू लुक डाउन एट समवन हु डजंट हैव मोर एज मच एज यू हैव, यू विल फील ग्रेटफुल फॉर वॉट. वी हैव टू जस्ट लर्न टू बी अ लिटल काम, अ लिटल सेटिस्फाइड इन आवर लाइफ विद वॉट वी हैव एंड स्टॉप फीलिंग डिप्रेस्ड फॉर एवरी थिंग. या मतलब ठीक है, एक होता है क्लिनिकल डिप्रेशन, बट हर चीज़, डू थिंग्स दैट मेक यू हैप्पी, फॉलो अ पैशन, डू अ स्पोर्ट. हर चीज़ में यू आर ट्राइंग टू प्रूव योर सेल्फ. सोशल मीडिया देख देख के, इंस्टाग्राम के इतने फॉलोअर्स, ये इधर यू आर बींग फोटोग्राफ्ड, यू आर यू बींग शॉट देयर. मतलब हर चीज़ की लिमिट होती है. एंड दिस इज वॉट क्रिएट्स डिससेटिस्फैक्शन एंड दिस इज वॉट क्रिएट्स डिप्रेशन. एंड दैट इज वाई हर कैंप इज सो इम्पॉर्टेंट, बिकॉज शी हैज प्रोवन दैट शी हैज कम आउट ऑफ अ वेरी डिफिकल्ट फेज. शी हैज केप्ट हर माइंड वेरी स्ट्रांग एंड डिस्पाइट एवरीथिंग दैट शी इज बिन थ्रू इन लाइफ. Today she has brought herself, itna apne aapko kabil kar diya, and she's brought herself to this stage that she's an example to everybody around, that no matter what challenges life throws at you, you can get out of it. You have to stop feeling sorry for yourself on a day-to-day basis, and you have to get out of the house and do something for yourself. Nobody is going to come and help you until you don't come and help yourself and learn to stay stable and calm. I just thank ek you cheez mujhe add karni hai. ऑलरेडी डॉक्टर साहब ने बोला यहाँ पे, कल की प्रॉब्लम्स को लेके आप डिप्रेस्ड हैं और कल क्या होगा उसकी प्रॉब्लम्स को लेके डिप्रेस्ड हैं. और अब जब आप पोल पे या मलखम पे उल्टा लटकते हैं ना, तब आप मोमेंट पे आ जाते हैं. तो जब आप मोमेंट पे को जिएंगे, जब आप आज को जिएंगे ना, तो सब चला जाएगा, फिर कुछ नहीं होगा. तो आज को, अभी को, अभी को जीना शुरू कर देंगे ना अभी से, कि चलो ये ही मेरा बेस्ट है और यही है जो है आज है. Then everything is gone. Thank you. तो वही तो सीख आप लोगों को बोलो, अभी शक्ति पोल कैंप में आके कितना कितना सब सीखने को मिल रहा है और क्या क्या होगा. धमाल होगा, पार्टीज होगी और लोग परफॉर्म करेंगे. तो बस इसकी अवेयरनेस, इसका ये आप स्प्रेड करो. और उदय सर के साथ हम ये ख़त्म करते हैं. सर वॉज वॉन्टिंग टू से समथिंग फॉर वेरी लॉन्ग. मुझे बस यही एक याद दिलानी थी कि दिस ईयर स्पेसिफिकली
announced as against depression by UNESCO also. And depression, जैसे कहा था कि not only for the celebrities, Bollywood, आप तो उनके साथ निगड़ित हैं, तो आप मीडिया के साथ हैं, तो उनसे मालूम पड़ता है कि डिप्रेशन के शिकार हैं. लेकिन मैं जब जर्मनी जाता हूँ, हर साल इन द मंथ ऑफ अगस्त सितंबर वी गो टू जर्मनी फॉर लास्ट 15 इयर्स एंड वी ट्रेन जर्मन चिल्ड्रन. और इंडियन एंड जर्मन चिल्ड्रन जब एक साथ प्रैक्टिस करते हैं तो लास्ट दिन एक डेमोन्स्ट्रेशन होता है. तो उस डेमोन्स्ट्रेशन का जब 2004 साल में पहली बार हुआ था तो वहाँ एक डॉक्टर लेशनर आए थे, डॉक्टर जॉर्ज लेशनर, जो इंडिया में जर्मनी के काउंसलेट जनरल करके काम किया था. तो उन्होंने हमें ये पूछा था, मिस्टर देशपांडे आप इंडिया से इतने दूर आए हैं मलखम सिखाने के लिए, लेकिन आप जानते हैं कि जर्मनी स्पोर्ट्स में बहुत एडवांस है, तो आप ये नहीं मानते कि यदि जर्मनी ने इंटरेस्ट लिया मलखम में तो कुछ सालों में जर्मन लोग मलखम में बहुत आगे निकल जाएंगे और आप इंडियन पीछे रह जाएंगे. तो उस समय हमने उनको यही कहा था कि इफ़ आई वॉन्ट टू थिंक ओनली फ्रॉम द कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू, हमें जर्मनी तक लंबे आने की ज़रूरत नहीं, हमारे पड़ोस में चाइना है, जापान है, कोरिया है, वो भी देश स्पोर्ट्स में बहुत आगे हैं. लेकिन मलखम की एक खासियत है कि दैट डेवलप्स द इंटरनल एबिलिटीज जो आपको नॉट ओनली फिजिकली बट मेंटली इमोशनली फिट रखने की ट्रेनिंग देते हैं. तो आज आप देखेंगे आप जैसी एडवांस कंट्रीज़ हैं या इंडिया जैसे जो गोइंग टू बी एडवांस कंट्रीज़ हैं, उसमें कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स हैं कि यूथ जो एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स नहीं मिले तो डिस्टर्ब हो जाते हैं, या अच्छी गर्लफ्रेंड नहीं मिली या गर्लफ्रेंड ने डिच किया तो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, अच्छे मार्क्स मिलने के बाद नौकरी नहीं मिली तो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं, देन गो टू स्मोकिंग, ड्रग्स, एडिक्ट हो जाते हैं. तो मलखम इज़ द बेस्ट रेमेडी फॉर ऑल दीज प्रॉब्लम्स ऑल्सो, जैसे डिप्रेशन है, जैसे फ्रस्ट्रेशन है, उसके लिए एक मेंटल स्ट्रेंथ बढ़ाने वाला एक्सरसाइज है. तो वी डोंट वॉन्ट टू रिस्ट्रिक्ट इट ओनली टू इंडिया, वी वॉन्ट टू शेयर दिस नॉलेज टू ऑल अदर्स ऑल्सो, दैट्स वाई वी हैव कम हियर. द सेम शक्ति कैम्प इज बेसिकली टू मेक पीपल स्ट्रांग, जिसको हम समर्थ सशक्त कहते हैं, ये करने के लिए हम इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कलरीपयट्टू है, जैसे योगा है, जैसे मलखम है, पोल डांस है, ऑल दिस फॉर्म्स विल मेक यू स्ट्रांग, समर्थ भारत, सशक्त भारत, दैट इज द मोटो ऑफ दिस कैम्प. थैंक यू सो मच. एंड आई जस्ट वॉन्ट से हमारे पोल कैंप में ये हमारे एम्बेसडर्स हैं. हमारे पास कोई सलमान खान और ना कोई सुष्मिता सेन है, हम सब सलमान खान सुष्मिता सेन है. वी आर द एम्बेसडर्स, वी आर द स्टार्स, वी आर शक्ति. सो थैंक यू. Look here, please. Look straight. Wait. Look straight, ekdam. Yeah. This camera. Thank you. Yeah. Yes. Yeah. Yes. जाफर भाई क्या कर रहे हैं तुम? नहीं है भाई, कौन है? आजा. 5, 4, 3, 2, 1. Wait. हो गया?
Sir, yeah? Ma'am. Sir. Sir. Thank you.